Now, what we do is, before we start up any topic inside it, let us have a brief on the subject. As I told you, one thing for sure, ye subject kitne marks ka aayega? 100. Now, I've given you the books to all of you. आप फर्स्ट पेज पे जाएंगे तो मैंने इसका पूरा एक समरी बना के आपको दिया हुआ है. दिस सब्जेक्ट हैज गॉट टॉपिक्स और मैंने क्या किया है उस टॉपिक्स को डिवाइड करके रखा है. आई हैव डिवाइडेड देम इनटू 10 चैप्टर्स. द एंटायर सब्जेक्ट इज डिवाइडेड इनटू 10 चैप्टर्स. नाउ दिस इज व्हाट द चैप्टर्स आर. वी हैव 10 चैप्टर्स एंड व्हाट आर द चैप्टर्स वी हैव. द फर्स्ट वन इज नोन एज Security analysis. The second one is known as risk, return, and portfolio analysis. Now, what would you observe is कि इन दोनों chapter को मैंने कहा है कि this is your part one. This 10 chapters itself that you are looking in your subject, na SFM, is divided into 4 parts. So the first part has 2 chapters. That is known as security analysis, risk return and portfolio. Reason aapko pata chalega ki maine kyun divide kiya inko is parts mein. Let me take you through the list first. Aap second part dekhenge. So that will be your part 2. And part 2 will have chapter known as Forex. And one more chapter known as Derivatives. Combination of these two is known as part 2. Correct? Third, that is chapter number 5, chapter number 6 and chapter number 7 in your index will represent the part 3. That is known as capital budgeting decisions. Sixth one is known as dividend decisions. What is the first one known as? Is capital budgeting decisions. Very much the heard about concept. IPCC mein suna hua hum log ne ye. Then we have got dividend decisions. And we have got one more chapter there is known as leasing. This will form your part 3. And finally, you will have chapter number 8, chapter number 9 and chapter number 10. And this will form your part 4. Now, what is chapter number 8? We are referring to your index and that is known as what? Mutual funds. So, chapter number 8 is mutual funds. Chapter number 9 is known as financial services. And chapter number 10 is known as mergers and acquisitions. Are we clear with that one? So all in all, guys, this is what I'm going to do with you. And you'll have to bear me for this 10 chapters. Chapter number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And I've divided all of these parts in how many parts? 4 parts. Go to the reason. Pe jata. First of all, you are going to do 10 chapters with me. Approximate length hoga iska 100 to 120 hours. And divided into 4 parts. Part 1, part 2, part 3, part 4. आपका स्टडी मटेरियल भी ऐसे ही डिवाइड किया गया है चार पार्ट्स के अंदर. द रीजन इज वेरी क्लियर इनफ. 100 मार्क्स का पेपर है. ऑल दिस 4 पार्ट्स विल गिव यू 25 मार्क्स ईच. अप्रोक्सीमेशन. नोबडी इज एबल टू गेस द पेपर ऑल करेक्ट. कि कोई ऐसा बाइफिकेशन नहीं दिया गया है हमें एग्जामिनेशन के लिए कि ये चैप्टर इतने मार्क्स का आएगा. दे हैव नॉट टोल्ड यू एनीथिंग ऑन दिस. सो अप्रोक्सीमेशन से हर एक पार्ट हमारे हिसाब से आपको 25 मार्क्स देंगे. नाउ व्हाट इज देयर इन योर पेपर. क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी क्वेश्चन होता है 20 मार्क्स के लिए. क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5, 6, 7 इन क्वेश्चन से आपको कोई भी 6 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं. 6 नहीं, 6 तो ये है, आपको 5 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं. Are we exactly clear with that one? So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ye 6 mein se aapko kitne attempt karne hai? 5. And each question will give you 16 marks here. 5 into 16 aap karoge to 80 ho jayega. The first question is compulsory for 20 marks. That will give you 100.
यू हैव फुल चांस ऑफ अटेम्प्टिंग दिस पेपर फुल प्रैक्टिकल. थ्योरी है हमारे पास इस सब्जेक्ट के अंदर एंड आई हैव गॉट थ्योरी नोट्स फॉर यू, बट माई रिकमेंडेशन वुड बी कि वी कैन अटेम्प्ट द एंटायर पेपर फुल 100 मार्क्स का पेपर प्रैक्टिकल. आप पूरा थ्योरी ऑप्शन में डाल सकते हो. एंड वी डू हैव पीपल हु से कि सर थ्योरी पढ़ेंगे तो थोड़ा कुछ तो स्कोर कर लेंगे, बट गाइज ये सब्जेक्ट पूरा प्रैक्टिकल है और इतने मजे से करेंगे हम लोग. विल एंजॉय डूइंग दिस टॉपिक विद कैलकुलेशंस एंड ऑल. यू आर गोना अटेम्प्ट फुल 100 मार्क्स ऑफ पेपर इन प्रैक्टिस. चॉप ऑफ द थ्योरी. आर वी क्लियर विद दैट? पक्का. ब्रीफ सिनेरियो, ब्रीफ हिस्ट्री जो हमारे साथ करने के लिए इंपॉर्टेंट है. आई विल रिपीट, 100 मार्क्स का पेपर है. We need to attempt full practical. We have got 10 chapters in this and divided into 4 blocks. Block 1, block 2, block 3, block 4. And 4 blocks, each one of you will approximately give you how many marks? 25. Approximate, I'll repeat, because examination ka paper exactly kaise banega, wo your saal ka attempt ya attempt, aapko decide karna hai. Correct hai? And what do I propose is, you know, today, we will start with part 2 and a very important topic for the entire SFM, and the chapter is known as Forex. Can we do that? Chapter number 3 se start karenge and the chapter is known as what? Forex. Let's begin, sir. Chalo. So guys, as I told you, can I start with the first topic of your SFM? And I'm starting with a very interesting topic, guys. Maza aayega calculations karne mein. The topic that I'm taking up is known as Forex. Now, what will we do all the times na? Hum log har ek topic ko sub parts mein divide kar denge. Jaise basically aapka pura subject chapters mein divided hota, waise main har ek chapter ko sub topics mein divide karke ek ek funda pe hum log mastery karenge. Now, Forex mein maine kya kiya? I divided this chapter into 5 parts. Part 1, 2, 3, 4 and 5. This is how we'll work on the chapter. और सारा study material आपके हाथ में होना चाहिए. आपको notes भी ऐसे ही मिलेंगे जैसे मैंने आपको यहाँ पर सिखा रहा हूँ. The first thing that we are going to look in this chapter is foreign exchange market. Foreign exchange market. This will be the first chapter. Correct? Second, we will go by exchange rate determination. Exchange rate determination. ये आपका second part होगा. यहाँ पे basically हम लोग calculate करेंगे spot rates and forward rates. I'll give you a brief introduction before we start on every topic, but take it one by one. Third that we are going to take up is the exchange rate theories. Exchange rate theories. Or exchange rate theories mein we are going to look at purchasing power parity. Teen theories hai humare paas yahan pe. The first one we'll have is known as IRP. That is the interest rate parity. Second one we'll have is PPP. That is purchasing power parity. And third one we have is IFE, that is International Fisher Effect. Zyada tension mat lena is word se. Bahut late hai ye sab. Par dheere dheere hum log is pe jayenge. The fourth part, currency exposure. That is a risk involved in this market. Agar koi bhi market hai, toh wahan pe risk hai. So the fourth part will be known as what? The currency exposure. And the fifth part that we are going to take is known as residuals. Residuals मतलब कि कुछ भी बचा कुचा काम हम यहाँ पे करेंगे. So guys, we are gonna divide your chapter into how many parts? 5. First part basic level पे है. हम थोड़े बहुत terms understand करेंगे कि foreign exchange market क्या होता है, foreign exchange rates कैसे calculates करने हैं, वो सब सीखेंगे हम लोग यहाँ पे. Second होगा आपका exchange rate determination. एक exchange rate होता है, common sense नाम तो सुना होगा आप लोग ने. We call it as 1 rupee, this many dollars. तो वो रेट डिटरमाइन कैसे होता है, दैट इज नोन एज एक्सचेंज रेट डिटरमिनेशन. उस पर हम लोग थियोरीज पढ़ेंगे, हम लोग करेंसी एक्सपोजर देखेंगे, मतलब रिस्क एनालिसिस करेंगे. एंड लास्ट वन वी आर गोना लुक एट इज नोन एज रेसिडुअल्स. सो वी विल डिवाइड द चैप्टर इनटू 5 पार्ट्स.
Again, as usual, we'll start up with the first part that is known as foreign exchange market. Can we? So we are starting with the first part, and what is that? Foreign exchange market. Now let us learn a little bit about the market. What is a market? Foreign exchange market. Now, as usual, na market ke andar we will have buyers, we will have sellers. Now, foreign exchange market. Now, you can look into your sheet. Thoda bahut theory likh ke di aapko. Foreign exchange market is a market in which we will have individuals or the firms or the banks, individuals, firms, bank buy and sell the foreign exchange. तो एकदम सिंपल लैंग्वेज में अगर हम मार्केट की बात करें तो वी शुड हैव बायर्स, वी शुड हैव सेलर्स एंड वी शुड हैव द प्रोडक्ट. ना हर एक मार्केट का एक प्रोडक्ट होता है कि नहीं. नाउ वी कॉल इट एज वेजिटेबल मार्केट, सो बाय वेजिटेबल्स. फ्रूट मार्केट, फ्रूट्स. फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, फॉरेन एक्सचेंज. सो व्हाट इज अ प्रोडक्ट? फॉरेन एक्सचेंज. सिंपल है. So we will have buyers, we'll have sellers, and we will have a product which is known as a foreign exchange. The main intention of this market, guys, is actually to transfer the purchasing power in terms of currency. Now, for example, now what do you mean by transfer of purchasing power? Are we staying in India? So our purchasing power is in terms of rupees. यहाँ पे हम लोग जो कुछ भी खरीदेंगे या बेचेंगे, कौन से terms में बेचेंगे? Rupees. कौन से टर्म्स में खरीदेंगे? रुपीस. तो हमारा परचेजिंग पावर किसका है? रुपीस का. नाउ व्हाट विल हैपन इन द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट? सपोज लेट्स से वी नीड डॉलर्स, तो हम लोग रुपीस देंगे एंड वील गेट द डॉलर्स. डॉलर खरीदने के लिए हमें पे तो करना पड़ेगा ना, तो व्हाट विल वी पे इन टर्म्स ऑफ रुपीस? सो रुपीस दिया, डॉलर्स ले लिया. तो ये जो डॉलर्स आ रहे हैं हमारे पास, परचेजिंग पावर आ रहा है. क्या आ रहा है? परचेजिंग पावर दिस टाइम इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स. ये हमें पावर देता है टू बाय और सेल समथिंग इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स. सो दैट इज नोन एज अ फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, ट्रांसफर ऑफ परचेजिंग पावर फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन इन टर्म्स ऑफ फॉरेन करेंसी. दैट इज वॉट इज डन बाय द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट. क्लियर है? वन मोर थिंग दैट यू नीड टू रिमेंबर इज दिस इज ओटीसी. OTC का मतलब है ओवर द काउंटर मार्केट. वी हैव वन इज एक्सचेंज. नाउ दिस इज नॉट एन एक्सचेंज, वी विल हैव एन OTC, ओवर द काउंटर. काउंटर के ऊपर यू नो बाइंग एंड सेलिंग होगा. सो दिस इज ओवर द काउंटर मार्केट. इट्स एन OTC मार्केट वेयर फॉरेन करेंसीज आर ब्रॉट एंड सोल्ड बाय वन अनदर. इट इज रेगुलेटेड बाय नन अदर देन RBI इन इंडिया. इट इज रेगुलेटेड बाय हुम? RBI, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. Technically speaking, only we as a normal people in India are not allowed to convert into the foreign currency. So the entire system is to be regulated by RBI. They appoint authorized agents, and these agents are allowed to buy and sell the foreign currency. And these agents can be bank or these agents can be any financial institution with the permission of RBI though. Are we clear with that one? So basic thing about foreign exchange market, it's a place where buyers, we have sellers, they exchange the foreign currency. It's an over-the-counter market. It's regulated by RBI in India. They appoint the authorized agents, and these agents are allowed to buy and sell the foreign currency on the permission granted by Reserve Bank of India. Ekdam simple level pe. Second thing, what is very important is known as the exchange rate. Do we have an exchange rate, guys? Foreign exchange market, as I'm telling you, we want to buy dollars. So if I want to buy dollars, I'll have to give the rupees. So a relation between these two, the rate at which one currency will be exchanged against another currency will be known as an exchange rate. The rate at which one currency will be exchanged another currency. Now, for example, a very famous quote that I'm giving it to you is $1. $1 is equal to rupee 55. So this is an exchange rate. $1 is equal to rupee 55. तो ये क्या हो गया हमारे लिए? एक exchange rate. अभी ये जो rate है ना,
हम लोग इसे क्लासिफाई कर सकते हैं बिटवीन टू वर्ड्स. एक है डायरेक्ट कोट एंड द सेकेंड वर्ड इज नोन एज इनडायरेक्ट कोट. व्हाट इज द फर्स्ट वन नोन एज? डायरेक्ट कोट. एंड व्हाट इज द सेकेंड वन नोन एज? इनडायरेक्ट कोट. Have a look into your books. The first thing that I'm looking into is a direct quote. Now, what is direct quote? What do you mean by the word direct quote? अभी ये exchange rate तो हमें पता है. Now we call it as quote. ये direct quote है या indirect quote है? वो हमें जानना. एक level ऊपर की thinking सच रही. ये तो हमारे एक normal layman भी जान ले. So what is direct quote? It's a price of one currency in terms of another. That's an exchange rate. Direct quote. One unit of foreign currency. One unit of foreign currency is equal to how many units of home currency? One unit of foreign currency is equal to how many units of the home currency? Now, where are we? What's our home? Are we Indian or are we US or are we maybe UKite? हम कहाँ रहते हैं? इंडिया में. तो हमारा होम करेंसी कौन सा होगा? रुपीस. तो हमारे लिए डायरेक्ट कोट क्या होगा? वन यूनिट ऑफ द फॉरेन करेंसी, मतलब वन डॉलर खरीदने के लिए हमें कितना रुपीस देना पड़ेगा. तो वो जो रेट होगा ना, वो हमारे लिए क्या होगा? अ डायरेक्ट कोट. तो फिर से एक बार यहां पे आते हैं. वन डॉलर इज इक्वल टू 55 रुपी. ये हमारे लिए डायरेक्ट कोट हुआ कि इनडायरेक्ट कोट हुआ? वन डॉलर ऑफ फॉरेन करेंसी, वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी, दैट इज वन डॉलर इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी? हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी? 55. गाइस, दिस वन दैट आई एम टॉकिंग अबाउट इज डायरेक्ट कोट फॉर इंडिया. इज व्हाट? डायरेक्ट कोट फॉर इंडिया, मतलब हमारे लिए ये डायरेक्ट कोट है कि भाई एक डॉलर हाउ मेनी रुपीज? 55. तो डायरेक्ट कोट हो गया. करेक्ट जा रहे. द सेम कैन बी सेड एज इट्स अ इनडायरेक्ट कोट फॉर यूएस. ये इंडिया के लिए डायरेक्ट कोट हुआ, ये यूएस के लिए कौन सा कोट हुआ? इनडायरेक्ट. यूएस वाले क्या कह रहे हैं? वन यूनिट ऑफ होम करेंसी इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ फॉरेन करेंसी. यहां पे क्या था? वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी. इनडायरेक्ट कोट का मतलब है वन यूनिट ऑफ होम करेंसी इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ फॉरेन करेंसी. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? टेक इट स्लो. धीरे धीरे हम लोग एंटर कर रहे हैं फॉरेक्स के मार्केट में. क्या था? एक रेट. व्हाट इज रेट? वन करेंसी इज टू अनदर करेंसी, तो रेट बनेगा. अभी रेट को हम लोग को दो में डिफाइन करना है. पहला कौन सा रेट होगा? डायरेक्ट कोट. और दूसरा कौन सा रेट हो सकता है? इनडायरेक्ट कोट. वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी अगेंस्ट हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी? डायरेक्ट. वन यूनिट ऑफ होम करेंसी इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ फॉरेन करेंसी? इज इनडायरेक्ट. सो मैंने कहा वन डॉलर इज इक्वल टू 55 रुपी. किसके लिए डायरेक्ट कोट हुआ? इंडिया के लिए कि यूएस के लिए? लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, सर वन डॉलर बोला ना तो यूएस का. नहीं, इट्स नॉट फॉर यूएस, इट्स द डायरेक्ट कोट फॉर इंडिया. वन फॉरेन करेंसी इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी. करेक्ट है. लेट अस टेक अनदर एग्जाम्पल. आप अपने बुक्स में ही देखिए. फर्स्ट वन हम लोग ने क्या लिखा था वहां पे? वन डॉलर इज इक्वल टू 55. करेक्ट लिखा है मैंने. अभी सेकेंड रेट क्या है हमारे पास? देयर यू कैन सी वन जीबीपी, दैट इज ग्रेटर ब्रिटिश पाउंड. आई एम जस्ट राइटिंग व्हाटएवर आई हैव रिटन इन योर बुक्स आल्सो. वन ग्रेटर ब्रिटिश पाउंड इज इक्वल टू हांगकांग डॉलर 28. चलो आप बोलो मुझे. वन ग्रेटर ब्रिटिश पाउंड इज इक्वल टू हांगकांग डॉलर 128. ये किसके लिए डायरेक्ट कोट हुआ? इज इट अ डायरेक्ट कोट फॉर ग्रेटर ब्रिटिश पाउंड और इट इज अ डायरेक्ट कोट फॉर हांगकांग? पहले हांगकांग के एंगल से सोचते हैं. वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी, दैट इज वन यूनिट ऑफ ग्रेटर ब्रिटिश पाउंड इज इक्वल टू 28 यूनिट्स ऑफ हांगकांग. सो दिस इज द डायरेक्ट कोट
फॉर हांगकांग. ऑफकोर्स एक लेवल आगे जाके मैं आपको बताऊं तो अगर ये हांगकांग के लिए डायरेक्ट कोट हुआ तो फिर ये ग्रेटर ब्रिटिश पाउंड के लिए क्या हुआ? इनडायरेक्ट कोट. समझ रहा है आपको? पक्का? नेक्स्ट एग्जाम्पल लो. देखो कितने सारे एग्जाम्पल लिखे मैंने आपके लिए. वन यूरो इज इक्वल टू JPY 90. वन यूरो इज इक्वल टू JPY 90. नाउ वन यूरो इज इक्वल टू JPY 90. ये वन यूरो JPY इज जापानीज येन. मैंने यहां पे भी वाई लिखा है. वी कॉल इट एज JPY. किसके लिए डायरेक्ट कोट हुआ? ये यूरो के लिए या जापानीज येन के लिए? दिस इज अ डायरेक्ट कोट फॉर जापान. And guys, if this is a direct quote for Japan, then this is indirect quote for the euro. Perfect ki nahi? Take one more example. Ek aur example dalte hain hum log yahan pe. Koi bhi example bolo. Let's say 1 rupee. और किसका रेट लेके आए हम लोग? जापानीज येन आ गया, हांगकांग डॉलर, ऑस्ट्रेलियन डॉलर पे आ जाए. चलो 1 ऑस्ट्रेलियन डॉलर इज इक्वल टू ₹25. 1 ऑस्ट्रेलियन डॉलर इज इक्वल टू ₹25. नाउ 1 ऑस्ट्रेलियन डॉलर इज इक्वल टू ₹25. ये डायरेक्ट कोट किसके लिए हुआ? ऑस्ट्रेलियन डॉलर रुपी. किसके लिए डायरेक्ट कोट हुआ ये? दिस इज द डायरेक्ट कोट फॉर इंडिया. Or we can say direct quote for rupee. One unit of foreign currency is equal to how many units of home currency? That's direct quote. Are we understanding that? So the discussion here is we have an exchange rate. What's an exchange rate? Is one currency exchange in front of another, the rate between them. Then we have a direct quote and we have an indirect quote. One unit of foreign currency kharidne ke liye kitna dena padega? So that is known as a direct quote for India. $1 खरीदने के लिए ₹55. £1 खरीदने के लिए ₹90. नाउ फॉर एग्जाम्पल इफ आई टेल यू £1 इज इक्वल टू ₹90, दैट इज डायरेक्ट कोट फॉर इंडिया. आई टेल यू £1 इज इक्वल टू 0.9 और लेट्स से 0.76 ऑफ डॉलर. £1 इज इक्वल टू 0.76 ऑफ डॉलर. ये डायरेक्ट कोट किसके लिए हुआ? पाउंड के लिए हुआ या डॉलर के लिए हुआ? दिस इज डायरेक्ट कोट फॉर डॉलर. वन यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी इज इक्वल टू हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ होम करेंसी. डिड यू अंडरस्टैंड? पक्का ना? सो वी हैव अ डायरेक्ट कोट एंड वी हैव इन डायरेक्ट कोट. इसके लिए क्वेश्चन भी डाल के रखा है मैंने, बट फिलहाल हम वो क्वेश्चन पे नहीं जाते. नेक्स्ट पॉइंट पे लेते हैं. पॉइंट नंबर 1 मैंने थ्योरी में आपको लिखा है. आप थ्योरी से देखेंगे तो वी आर टॉकिंग अबाउट फॉरेन एक्सचेंज मार्केट क्या होता है. Point number 2, we were talking about direct quote and indirect quote. Point number 3, you can look at that, is bid, ask and spread. What do you mean by bid? What do you mean by ask? What do you mean by spread? Bid, ask and spread. And we are taking it point by point. Ekdam, ek-ek point se learn karna hai hamein. Take it first. First पे क्या किया हम लोग ने? This is the main part, the foreign exchange market part 1. So we defined the foreign exchange market. Second, we were looking at direct quote and indirect quote. और guys, मैं आपको कोई theory लिखवा नहीं रहा हूँ. Whatever is required to me, I have given to you in your notes only. Writing in the classroom will take a lot of time and it's a pure wastage. So, hum class mein solve kya karenge? All practical questions together. Jo bhi theory required hai, and this is not the theory from the examination point of view ke iska answers banana. This is theory that we needed for solving the practical question. So, wo theory aapko printed milegi. Achha, third pe main ja raha hun. Point is bid. The bid rate, the ask rate, and the spread. Now, what is the bid rate, what is the ask rate, and what is the spread rate? Suppose, say, let's say, कोई भी एक exchange rate लेते हैं हम लोग bid, ask और spread के लिए. The exchange rate is rupee per dollar,
The exchange rate is rupee per dollar 55.60, 57.90. एक रेट लिया मैंने रुपी पर डॉलर. दिस इज हाउ वी इंटरप्रेट हाँ रुपी पर डॉलर. रुपी पर डॉलर का मतलब क्या हुआ, हाउ मेनी रुपीज पर डॉलर. सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि ये रेट किसका है. इज दिस अ रेट फॉर अ रुपी और इज इट अ रेट फॉर अ डॉलर. किसका रेट है ये, रुपी का रेट है. सी आप मार्केट में जाते हो ना तो कुछ खरीदने जाते हो तो वहां पे अंडरस्टैंडिंग एकदम क्लियर होती है ना. फॉर एग्जांपल इफ आई गो टू द मार्केट टू बाय अ पेन, तो मैंने पूछा भाई ये पेन कितने का है, एंड ही सेड 10 रुपी. रेट किसका हुआ, रुपी का हुआ कि पेन का हुआ, पेन ना. ना इफ आई गो टू द मार्केट एंड टेल देम कि भाई दिस इज अ मोबाइल फोन, व्हाट इज द रेट ऑफ द मोबाइल फोन, समबडी टोल्ड मी सर 40,000. तो 40,000 रेट किसका हुआ, मोबाइल का. अब फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में हम क्या खरीदने जा रहे हैं, फॉरेन करेंसी. यहां पे करेंसी वर्सेस करेंसी खरीदने जा रहे हैं. थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो सकता है माइंड में कि सर रेट किसका है ना, हाउ डू वी इंटरप्रेट कि ये रेट किसका है. रुपी पर डॉलर, रुपी मतलब मुझे 55.60 रुपी पर डॉलर देना पड़ेगा. ऑफकोर्स ये दो रेट क्या है वो मैं आपको समझाता हूं धीरे धीरे, बट आई एम टेकिंग इट राइट नाउ. चलो इसको हटा देता हूं मैं, पहले 55.60 बोला मैंने तो मुझे एक डॉलर खरीदना है तो 55.60 देना पड़ेगा. दैट्स अ डायरेक्ट कोट फॉर इंडिया, दैट्स अ इनडायरेक्ट कोट फॉर यूएस. और प्रोडक्ट क्या है भाई, तुम रुपी खरीदने जा रहे हो या तुम डॉलर खरीदने जा रहे हो, तुम क्या बोल रहे हो, एक डॉलर ना. तो एक डॉलर का 55.60 रुपी, दैट मीन्स दिस इज अ प्राइस फॉर द डॉलर. ये डॉलर का दाम है, ये डॉलर रेट है. अभी एग्जैक्टली क्लियर विद दैट वन. अभी आप ये देखो, रुपी पर पाउंड किसका रेट हुआ, रुपी का रेट हुआ या पाउंड का रेट हुआ, पाउंड. मैं पाउंड खरीदने जा रहा हूं, रुपी पर पाउंड. अच्छा पाउंड पर डॉलर, हाउ मेनी पाउंड्स पर डॉलर, डॉलर का रेट हुआ. पहले अपनी लैंग्वेज क्लियर होनी चाहिए कि ये रेट किसका है, किसका दाम है भाई, क्या खरीद रहे हो. तो मैंने यहां पे आपको बताया हम क्या खरीद रहे, हम खरीद रहे डॉलर, रुपी पर डॉलर. क्या रेट लिखा है मैंने, 55.60, और दूसरा रेट मैंने क्या दिया आपको यहां पे, 57.60 एंड 57.90. करेक्ट है कि नहीं, 55.60 एंड 57.90, दिस इज द रेट आई हैव गिवन टू यू. नाउ व्हाट डज दिस रेट सिग्निफाई, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, ये रेट किसका है, ये रेट है डॉलर का. नाउ दिस इज नोन एज द बिड रेट एंड दिस इज नोन एज द आस्क रेट एंड द डिफरेंस बिटवीन देम इज नोन एज द स्प्रेड. करेक्ट एकदम. ये रेट को हम लोग क्या कहते हैं, बिड. इस रेट को हम लोग क्या कहते हैं, आस्क. और इन दोनों के डिफरेंस को हम लोग क्या कहते हैं, स्प्रेड. नाउ स्प्रेड एक बार लिख लेता हूं, फिर हम लोग धीरे से जानने की कोशिश करेंगे कि बिड आस्क क्या है. ये पहले आप ये डिफरेंस निकाल के दो मुझे, 57.90 माइनस 56.60, कैलसी यूज करो, 57.90 माइनस 55.60, आई एम गेटिंग अ स्प्रेड ऑफ 2.3. हाउ मच इज द स्प्रेड, 2.3 का स्प्रेड है. फर्स्ट रेट को कहते हैं बिड, इसको कहते हैं आस्क, और इन दोनों के डिफरेंस को हम लोग कहते हैं स्प्रेड. नाउ व्हाट इज बिड रेट, बिड कितना है, बिड रेट 55.60 रुपी पर डॉलर, रुपी 55.60 रुपीज, दैट इज रुपीज 55.60 पर डॉलर. ये रेट हमें दिया गया है, ये जो भी रेट कोट करता है ना, ये एक ऑथराइज एजेंट कोट करेगा. एंड लेट्स से दिस रेट्स आर गिवन बाय नन अदर देन एसबीआई इन इंडिया. मुझे डॉलर खरीदना था, मैं एसबीआई के पास चला गया, तो एसबीआई ने बोला राहुल भाई बिड रेट इज दिस एंड आस्क रेट इज दिस. क्लियर है कि नहीं. नाउ व्हाट इज बिड रेट, हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं. सो बिड रेट का मतलब है एसबीआई is ready
to buy dollar at rupee 55.60. SBI is ready to buy the dollar at 55.60. मतलब क्या है? SBI is ready to buy the dollar. क्यों भाई? Now, for example, guys, I am a exporter. I am an exporter. मैंने goods export किया. किधर? US में. तो US वाले ने payment कैसे किया मेरे को? Dollar. अब इंडिया में तो सारे ट्रांजेक्शन डॉलर में होते नहीं, रुपीज में. मुझे रुपीज चाहिए तो मैं ये डॉलर लेके गया हूं एसबीआई में कि भाई कीप दिस डॉलर, मुझे रुपीज दो. सो एसबीआई इज रेडी टू बाय द डॉलर एट व्हाट रेट? 55.60. अगर मैं उसको एक डॉलर दूंगा तो वो मुझे 55.60 देगा. दैट्स द बिड रेट. एंड व्हाट इज द आस्क रेट? नाउ आस्क रेट कितना है? 57.90 रुपी पर डॉलर. इसका मतलब क्या हुआ? SBI is ready to sell dollar at rupee 57.90. What rate? 57.90. कौन सा rate हुआ ये? Ask. SBI is ready to sell. Now I am not an exporter. I am an importer. और मैंने goods import किया है US से. मेरे को dollar pay करना है. भाई तो dollar खरीदना पड़ेगा ना मेरे को. तो मैं एसबीआई को जाके बोला मेरे को $100 चाहिए भाई. तो ही सेड, राहुल यू नीड टू पे मी 57.90 पर डॉलर. दिस इज द रेट एट विच बैंक इज रेडी टू बाय एंड रेडी टू सेल. हु हैज गिवन दिस रेट? द बैंक. एकदम क्लियर? पक्का? फिर से एक बार, कौन से रेट चाहिए? बिड रेट एंड आस्क रेट. मैं रेट बदलता हूं, आप मुझसे खेलिए इसके साथ. बिड रेट एंड आस्क रेट. हाँ, रब कर रहा हूं मैं इसको. रुपी पर पाउंड, रुपी पर पाउंड, रुपी पर पाउंड दिया है 86.50, 87.10. किसने दिया ये रेट मेरे को? एसबीआई ने. कौन सा रेट हुआ ये? मैं सब रब कर देता हूं. दिस इज हाउ दे विल गिव यू द रेट. हाँ, ऐसे दिया होगा रेट उन्होंने. दे सेड, राहुल रुपी पर पाउंड रेट चल रहा है 56.50 and 87.10. क्या कहेंगे इस रेट को हम लोग? बिड. बिड रेट का मतलब क्या है? द रेट एट विच बैंक इज रेडी टू बाय और बैंक इज रेडी टू सेल. बैंक इज रेडी टू बाय. आई एम राइटिंग योर बैंक बाय रेट. किसका बाय रेट है ये? बैंक का बाय रेट है. अच्छा, इस रेट को हम लोग क्या कहते हैं? आस्क. आस्क का मतलब क्या हुआ? बैंक सेल रेट. और इन दोनों के डिफरेंस को क्या कहते हैं हम लोग? स्प्रेड. कितना हुआ स्प्रेड इन लोग का? 56.50 and 87.10. इज इट 0.60 पैसा इज द स्प्रेड? करेक्ट ना? यस और नो? दिस इज द स्प्रेड. तो 0.6 ही लिखा है हम लोग ने सर. वेरी गुड, मैथ्स लर्न करना पड़ेगा आपको. 56.50 and 87. स्प्रेड, बेसिकली स्प्रेड का मतलब होता है द प्रॉफिट दैट अ बैंक मेक्स ऑन द ट्रांजेक्शन ऑन द टू वे हिट. इफ इट हिट्स बोथ द वेज. हाँ, इफ इट हिट्स बोथ द वे मतलब क्या बोल रहा है? बैंक ने खरीदा कितने में ये पाउंड अपने से? ही इज रेडी टू बाय द पाउंड. बैंक बाय रेट 86.50. तो बैंक ने अपने से 86.50 में खरीदा और 87.10 में दे दिया. तो खरीदा बेचा, बैंक को प्रॉफिट कितना हुआ? 0.60. बैंक थोड़ी फ्री में काम करेगा. वो बैंक का जो प्रॉफिट होता ना उसको हम लोग क्या कहते हैं? स्प्रेड. सो दैट इज अ बिड रेट, दैट इज द आस्क रेट एंड दैट इज द स्प्रेड रेट. पर व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड ना कि हम लोग जो क्वेश्चंस करने वाले ना वो बैंक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं करने वाले. हम लोग थोड़ी जाके बैंक का प्रॉफिट कैलकुलेट करने वाले. हम लोग कस्टमर्स पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे. हमें ये सारे बिड आस्क स्प्रेड को बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना है. हमें ये बिड आस्क स्प्रेड को किसके व्यू पॉइंट से देखना है? कस्टमर के व्यू पॉइंट से. नाउ कस्टमर के व्यू पॉइंट से मतलब कैसे देखते हैं पता है? दिस इज हाउ वी इंटरप्रेट. ये रेट हमें बैंक देगा, ऑलवेज यही रेट दिया होगा हमें. सो बिड आस्क डिफरेंस आ गया स्प्रेड. बैंक के हिसाब से बैंक विल बी रेडी टू बाय
pound at this rate. Bank will be ready to sell the pound at this rate. But guys, from the customer's viewpoint, bank is ready to buy का मतलब हमारे लिए ये sell rate हुआ और हमारे लिए ये buy rate हुआ. Customer viewpoint. मैं तो customer हूं ना, मैं bank जा रहा हूं. तो अगर मैं आपको बोलूं कि मुझे पाउंड खरीदना है तो एक पाउंड कितने में मिलेगा, मुझे कितने में मिलेगा एक पाउंड? 86.50 में मिलेगा, 87.10 में मिलेगा? 87.10. और लोग यहां पे अपने शॉर्टकट सप्लाई करते हैं, सर महंगा वाला रेट अपना बाय रेट होगा, सस्ता वाला रेट अपना सेल रेट होगा. ऐसा कुछ मत सोचो ना, सिंपल है यार. बिड एज बोला है ना, तो बैंक क्या बोल रहा है? बाय सेल. तो हमारे लिए क्या हो जाएगा? सेल बाय. पक्का एकदम. फिर से एक बार डॉलर रेट लिखूं, वही वाले जो हम लोग ने लिखे थे पहले. चलो डॉलर रेट, हम लोग पाउंड को निकाल के यहां पे डॉलर डाल रहे हैं. क्या रेट दिया था? इफ यू कैन रिकॉल, आई हैव गॉट इन माय शीट्स, दैट इज 55.60. ये रेट लिखा था मैंने, 57.90. यू आर अ कस्टमर. ये रेट कौन दे रहा है? बैंक. ये कोई भी रेट दिया होगा ना हमें क्वेश्चन में, वो बैंक पॉइंट ऑफ व्यू से दिया होगा. This is the bid rate. This is the ask rate. तो bid rate का मतलब bank is ready to buy dollar, bank is ready to sell dollar. But who is ready to buy and the sell dollars at this rate is the bank. Boss, customer viewpoint से हम इसे बदल देंगे. अगर आपको dollar खरीदना है तो dollar कितने में मिलेगा आपको? Buy rate 57.90. और अगर हमें डॉलर बेचना है तो हम कितने में बेचेंगे? सेल रेट 55.60. दैट्स द बिड रेट एंड दैट्स द आस्क रेट. आर वी क्लियर विद दैट वन? आप देखो अपने नोट्स में मैंने क्या लिखा है. फर्स्ट वन, सी द एक्सचेंज रेट, रूपी पर डॉलर 55.60 एंड 57.90. सबसे पहले तो क्लैरिटी ये आना चाहिए कि रेट किसका है, रूपी का है कि डॉलर का है. डॉलर. सेकेंड, this is the dollar rate, the bid rate is 55.60 per dollar, SBI is ready to buy the dollar at 55.60. second kya likha hai maine, ask rate, that is 57.90 per dollar, SBI is ready to sell the dollar at 57.90. spread, in dono ka difference. For every dollar SBI gets hit on both the side, SBI gets hit on both the side. वो इतने में खरीदेगा 55.60 में और वो इतने में बेचेगा 57.90 पे, तो डिफरेंस 2.3 क्या आ गया हमारा स्प्रेड. किसका प्रॉफिट है ये? बैंक का. हिट ऑन बोथ द साइड, बाय डच सेल. नेक्स्ट वन, द लास्ट स्टेटमेंट. But guys, we need to think from the customer's point of view. मतलब हमें ये पूरा question customer point of view से देखना. हमारे लिए ask rate is the buy rate, bid rate is the sell rate. Clear? Too cool. अब मैं आपको लेके जाता हूँ fourth point पे. और ये करने में हमें बहुत मजा आएगा. And guys, this is the basic. What am I saying is exchange currency conversions. करेंसी कन्वर्जन्स एंड दिस इज द बेसिक. मैंने एक दो एग्जाम्पल्स भी लिख के रखे आपके नोट्स में और आगे चल के क्वेश्चंस भी डाले हुए. ये समझ गया ना और ये करना आ गया ना हमें, तो आप समझ लो कि हमारा 90% फॉरेक्स यहाँ पे सॉल्व हो जाता है. करेक्ट है? करना क्या होगा, दे विल गिव यू एन एक्सचेंज कोट. Now, एक एक्सचेंज रेट दिया होगा दो करेंसी के बीच में. द कोटेशन फॉर एग्जाम्पल इज गिवन टू यू, एज ए बाय बी इज इक्वल टू एक्स बाय वाई. नाउ दिस इज हाउ वी लुक एट इट ऑलवेज. ए बाय बी इज इक्वल टू एक्स बाय वाई. व्हाट इज ए बाय बी? नाउ फॉर एग्जाम्पल पुट इट एज रूपी पर डॉलर, रुपी पर डॉलर. और जब भी याद आ जाए तो कोई भी यहाँ पे मैं रेट लिख रहा हूँ 55.40, 56.10. दिस इज द नॉर्मल रेट आई एम राइटिंग. सो रुपी पर डॉलर 55.40, 56.10. दिस इज व्हाट इज गिवन टू अस ऑलवेज इन द फॉर्म ऑफ ए बाई बी एक्स बाई वाई. व्हाट इज ए बाई बी? वन करेंसी इज टू अनदर करेंसी. रेट किसका है? ये रुपी रेट है या डॉलर रेट है?
किसका रेट है? ये डॉलर रेट है, रुपी पर डॉलर। एक डॉलर खरीदने के लिए कितना रुपी, तो ये डॉलर रेट है। अच्छा, फिर एक्स बाई वाई, एक्स बिड रेट, वाई आस्क रेट। सो दिस इज बिड का मतलब द बाय रेट, सेल रेट। बाय रेट और सेल रेट किसका? बैंक का। हमारे लिए 56.10 विल बी द बाय रेट एंड 55.40 विल बी द सेल रेट। सो दे कॉल इट एज बाय एंड सेल, वी विल कॉल इट एज बाय एंड सेल। एकदम क्लियर जा रहा है? तो हमें इस चैप्टर में करना क्या होगा मालूम है? हर एक जगह पे ना दे विल आस्क यू टू कन्वर्ट 50,000 ए इंटू बी, और दे विल आस्क यू टू कन्वर्ट 20,000 बी इंटू ए। सो दैट्स व्हाट दे वुड गिव यू। हमें सिर्फ कन्वर्ट करना है वन करेंसी अगेंस्ट अनदर करेंसी। तो मैंने ये जो कन्वर्जन है ना उसको दो पार्ट में डिवाइड करके रखा है, दो पार्ट। दैट्स व्हाट वी कॉल इट अ स्टेप। तो स्टेप वन, चॉइस ऑफ रेट, एंड स्टेप टू, आइदर वी शुड मल्टीप्लाई और डिवाइड। यू विल अंडरस्टैंड इट, टेक इट स्लो। हाँ, तो मैंने पहले पार्ट पे आपको क्या कहा है? चॉइस ऑफ रेट। और सेकेंड पार्ट पे मैंने क्या कहा है कि आपको मल्टीप्लाई करना है, आपको डिवाइड करना है। परफेक्ट एकदम। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चॉइस ऑफ रेट। नाउ व्हाट यू मीन बाय चॉइस ऑफ रेट, फिर मल्टीप्लाई डिवाइड पे जाता हूँ। सो आई एम टेकिंग दिस वॉफ। चॉइस ऑफ रेट मतलब कौन सा रेट? इज इट गोना बी 55.40 और इज इट गोना बी 56.10? ये हमें सिलेक्ट करना। तो दिमाग में क्या याद रखना है सबसे पहले कि ये रेट किसका है? डॉलर का। Now, if I want to buy dollar, उसका मतलब है if I want to buy B, then मुझे dollar खरीदना है। तो मेरा buy rate कौन सा होगा? Can I say 56.10? रुपी 56.10, उसका मतलब कौन सा rate लगेगा? Y. If I want to buy B, then Y. Similarly, if I want to sell B, देन एक्स। ये बी का रेट है, बी खरीदना है तो वाई, बी बेचना है तो एक्स। दैट्स द चॉइस ऑफ द रेट। मैं अभी यहां पे डॉलर रुपी निकाल रहा हूं, आपका माइंड डॉलर रुपी से थोड़ा डाइवर्ट करके नॉर्मल ए बी एक्स वाई फॉर्मेट में लर्न करते हैं, और इसे भी रब करता हूं। सो वी कॉल इट एज ए बी एक्स वाई। अब आप समझ गए मैं बात क्या कर रहा था। ए बी वन करेंसी अगेंस्ट अनदर करेंसी, एक्स वाई बिड रेट आस्क रेट। सो व्हाट एम आई सेइंग? स्टेप वन, चॉइस ऑफ रेट, बाय बी। इफ आई वांट टू बाय बी, रेट किसका है? बी का। बी खरीदना है तो कौन सा रेट लगेगा? वाई। और सेल बी तो कौन सा रेट लगेगा? एक्स। एकदम क्लियर है? पक्का? ओके। सेकेंड स्टेप नंबर टू, हमें ये जानना है कि हमें मल्टीप्लाई करना है या हमें डिवाइड करना है। दैट इज माय स्टेप नंबर टू। हाँ, कि हमें मल्टीप्लाई करना है या हमें डिवाइड करना है। अब वो कैसे पता चले कि मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है? तो आपको क्वेश्चन में कौन सा अमाउंट दिया गया है, वो अमाउंट कौन से करेंसी में है, वो अमाउंट कौन से करेंसी में है। That's what you need to look into it. Now, if the amount is given in B. Now, what do you mean by the word if the amount is given in B? मतलब B में दिया है डॉलर और अमाउंट भी डॉलर में दिया है, then we should multiply. But if the amount is given in A, then divide. If the amount is given in B, then multiply. If the amount is given in A, then divide. एक बार फिर से, और स्टार्टिंग में थोड़ा हैवी लगता है बट धीरे धीरे ये ग्रास्प कर लेंगे हम लोग। क्या बोल रहा हूं मैं? ए बी एक्स वाई फॉर्मेट में रेट दिए होंगे, तो रेट किसका है पहले तो ये बोल दो। ए का रेट है या बी का रेट है? ये बी का रेट है। अच्छा, देन सबसे पहले चॉइस ऑफ रेट। अगर हमें बी खरीदना है बाय बी तो वाई लगेगा, अगर हमें बी बेचना है तो एक्स लगेगा। सेकेंड, मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है हम लोग को अमाउंट के साथ।
तो अगर अमाउंट बी में ही दिया हुआ है, डॉलर का रेट है और डॉलर दिया है तो मल्टीप्लाई, डॉलर का रेट है और डॉलर दिया है तो मल्टीप्लाई, बट डॉलर का रेट है और रुपी दिया हुआ है देन डिवाइड. सो दैट इज व्हाट इज नोन एज अ मल्टीप्लाई एंड दैट इज व्हाट इज नोन एज अ डिवाइड. एकदम क्लियर? नाउ सी द एग्जांपल दैट आई हैव क्रिएटेड फॉर यू. हैव अ लुक एट द एग्जांपल. एग्जांपल में क्या है, चलो और एकदम नॉर्मल लेवल से बोल रहा हूं मैं, जो अभी तक हम कर रहे थे. कोटेशन दिया है रुपी पर डॉलर इज रुपी 55.40 एंड 56.10, करेक्ट है? दिस इज द रेट कोटेड बाय द बैंक. नाउ केस वन दैट यू कैन सी इन योर sheets and I am also writing it. An Indian exporter has $1 lakh which he wants to convert in rupee. How many rupees shall he receive? An Indian exporter has $1 lakh which he wants to convert in rupee. How many rupees shall he receive? This is the case. So step one. Step one. Kya kaha maine? Choice of rate. Choice of रेट. अभी रेट से ले करना है हमें 55.40 लगेगा या 56.10 लगेगा, दैट्स व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड इट ना. तो चॉइस ऑफ रेट कैसे करोगे? ये रेट किसका है, ये रुपी रेट है या डॉलर रेट है? डॉलर रेट पक्का ना. फिर सेकेंड चीज ये सिलेक्ट करना है कि डॉलर बाय करना है या डॉलर सेल करना है. इट्स अ डॉलर रेट. कौन सा रेट दिया गया? डॉलर रेट. नाउ एक्सपोर्टर है, उसने गुड्स एक्सपोर्ट कर दिए तो उसको $1 lakh मिला, तो डॉलर तो आ चुके हैं उसके पास $1 lakh. अभी उसे डॉलर खरीदना है या उसे डॉलर बेचना है? ही वॉन्ट्स टू सेल द डॉलर. एक्सपोर्टर वॉन्ट्स टू सेल द डॉलर. अभी एग्जैक्टली क्लियर विद एवरीवन? अगर उसे डॉलर बेचना है तो कौन सा रेट अप्लाई होगा? This is the bid rate and this is the ask rate from the bank point of view. Bank is ready to buy dollar, bank is ready to sell the dollar. But hum log bank ke point of view se nahi sochenge, hum log apne point of view se sochenge. We have to buy the dollar and we have to sell the dollar. Indian exporter wants to sell the dollar. Now, if the Indian exporter wants to sell the dollar, the rate will be 55.40. ये हमारे लिए बाय रेट होगा अगर डॉलर खरीदना है, और ये हमारे लिए सेल रेट होगा. तो रेट कौन सा अप्लाई होगा? 55.40. करेक्ट जा रहा हूं मैं? दिस इज स्टेप नंबर वन, चॉइस ऑफ रेट. स्टेप नंबर टू हमें डिसाइड करना है कि मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है. क्या मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है? अभी एग्जैक्टली क्लियर विद अपन? तो मल्टीप्लाई और डिवाइड कैसे करेंगे? आप देखिए करेंसी किसका दिया गया है, $1 lakh कहा गया है. सो $1 lakh रेट किसका है? डॉलर का. डॉलर का रेट है और डॉलर दिया गया है तो मल्टीप्लाई. अगर डॉलर का रेट है और यहां पे रुपीस दिया गया होता तो डिवाइड. सो डॉलर का रेट है डॉलर, तो हम यहां पर क्या करने वाले हैं? मल्टीप्लाई. तो फाइनली योर आंसर हैज टू बी $1 lakh multiplied by 55.40. Multiply, please. $1 lakh multiplied by 55.40 is equal to rupee 55,40,000. Indian exporter will receive rupee 55,40,000. Simple. Of course, you will have another ways of looking at it, but please, आप मेरे साथ practice करेंगे and the way I am teaching you, आप ऐसे ही करेंगे. दो step. पहला, the choice of rate. Second, multiply or divide. Choice of rate.
रुपी वर्सेस डॉलर, याद रखो ये डॉलर का रेट है, डॉलर बाय डॉलर सेल, डॉलर सेल 55.40, डॉलर दिया गया है, डॉलर का रेट है, मल्टीप्लाई, सो मल्टीप्लाई, एकदम करेक्ट है, टू गुड। केस नंबर टू पे चले, दैट वॉज केस वन। सो केस नंबर टू, एन इंडियन इंपोर्टर हैज टू पे रुपी 56,10,000 टू यूएस फर्म, हाउ मैनी डॉलर शुड ही बाय, हाउ मैनी डॉलर शुड ही बाय, करेक्ट ना, यही एग्जाम्पल लिखा है आपके शीट में मैंने। नाउ स्टेप वन, व्हाट इज स्टेप वन, चॉइस ऑफ रेट। चलो चॉइस ऑफ रेट, एक बार फिर से कोटेशन पे आ जाओ। नाउ यही कोटेशन अप्लीकेबल है हमारे पास, रुपी पर डॉलर 55.40 एंड 56.1। अब ये बंदा इंडियन इंपोर्टर है, उसे डॉलर पे करना है, तो उसे अगर डॉलर पे करना है तो कैन आई सी ही हैज टू बाय द डॉलर। ये रेट किसका है, डॉलर रेट है, और दोनों एंगल से देख सकते हो, ही हैज टू सेल रुपी और ही हैज टू बाय द डॉलर। बट हाउ डू वी लुक इनटू इट, इज डॉलर रेट है, तो कैन आई से ही हैज टू बाय द डॉलर एट 56.10 एंड ही कैन सेल द डॉलर। रुपी सेल इज इक्वल टू डॉलर बाय, सो डॉलर बाइंग रेट आएगा 56.10। डॉलर अगर खरीदना है उसे, डॉलर रेट है, डॉलर खरीदना है, दिस इज बाय दिस इज सेल, डॉलर खरीदना है तो 56.10, तो रेट इज एस्टैब्लिश, चॉइस ऑफ रेट, रेट विल बी 56.10, करेक्ट है। अच्छा सेकेंड स्टेप नंबर टू, हम उन्हें डिसाइड करना है कि हम मल्टीप्लाई करें या हम डिवाइड करें। क्या डिसाइड करना है हमें, कि हम मल्टीप्लाई करें या हम डिवाइड करें, करेक्ट है कि नहीं। फिर से एक बार रेट पे आओ, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड, किसका रेट है, डॉलर, अगर डॉलर दिया है तो मल्टीप्लाई, रुपी दिया है तो डिवाइड। बैक टू द क्वेश्चन, क्या दिया गया है हम लोग को यहाँ पे, रुपी, रेट था डॉलर का, ये दिया गया रुपी, तो क्या करना पड़ेगा हम लोग को, डिवाइड। सो बॉस इट विल बी 56,10,000 डिवाइडेड बाय 56.10, परफेक्ट है कि नहीं, 56,10,000 डिवाइडेड बाय 56,10,000 डिवाइडेड बाय 56.10, योर आंसर विल बी डॉलर 1 लाख, डॉलर 1 लाख, करेक्ट एकदम, मल्टीप्लाई डिवाइड चॉइस ऑफ रेट। फिर से एक बार, ए बी एक्स वाई, ए बी एक्स वाई, ए बी क्या है, वन करेंसी अगेंस्ट अनदर करेंसी, एक्स वाई क्या है, बिड एंड आस्क। सो ए बी एक्स वाई, रेट किसका हुआ, बी का, बी खरीदना है वाई, बी बेचना है एक्स। अच्छा सेकेंड मल्टीप्लाई डिवाइड, अगर बी का कोटेशन दिया गया और करेंसी बी में है तो मल्टीप्लाई, अगर बी का कोटेशन है और करेंसी ए में है तो डिवाइड, करेक्ट कि नहीं।